आज के दिन की शुरुआत हमारे टिमटिम के बेबी के साथ होती है। फिर मैं थोड़ी देर इसको खिलाने लगता हूँ और ये मेरे से दूर चला जाता है। फिर मैं इसको हाथ में उठाकर कैमरे के पास लाता हूँ तो देखिए कैसा दिख रहा है, बिल्कुल चूहे जैसा। फिर मैं फुलझड़ी के बेबी देखने जाता हूँ और देखिए कितने क्यूट क्यूट बेबी हैं ये, और ऐसा लगता है जैसे दोनों ही अपने फादर पे जाएंगे क्योंकि येलो येलो कलर के पंख निकल रहे हैं। दोस्तों आज मैं टिमटिम और मुनमुन को नहीं खोलूंगा क्योंकि इन्होंने थोड़ी देर पहले ही पेट पूजा की थी। फिर मैं व्हाइट फीमेल के बेबी को खिलाने आता हूँ और देखिए अब ये कितने बड़े हो चुके हैं और कितने ज्यादा क्यूट भी लगने लगे हैं। दोस्तों जो आप ये ब्लू फीमेल देख रहे हैं ये कल पाठक जी ने हमें गिफ्ट की थी।